ये नज़ारे चेकआउट करो गाइस। मैं बस 2 मिनट के लिए यहाँ पर बाइक रोका, बाइक लेके रोका और ये नज़ारे चेकआउट करो गाइस। क्या नज़ारे यार, क्या नज़ारे। ओहो बढ़िया, एकदम सुंदर, एकदम बढ़िया नज़ारे। मज़ा आ गया भाई नज़ारे देख के तो एकदम। अभी थोड़ा और आगे चलेंगे, चाय भी पियेंगे, देखते हैं। मैं बस ये नज़ारे शूट करने के लिए रुका था 2 मिनट के लिए।